हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ आई हूँ दो न्यू फैक्ट के साथ। पहला फैक्ट, इंग्लिश का एक ऐसा सेंटेंस जिसके अंदर सारे अल्फ़ाबेट्स कवर होते हैं। अ क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर द लेजी डॉग। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना इज़ इट एप्लीकेबल और नॉट। एंड दूसरा फैक्ट है हमारा, एक ऐसा एनिमल, आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि ऐसा एनिमल जो 250 लैंग्वेजेस को समझ सकता है। जी हाँ, वो है डॉग। आप डॉग के साथ फैमिलियर होते हैं और वो 250 लैंग्वेजेस को फॉलो करता है और अंडरस्टैंड भी करता है। आई होप आपको ये दोनों फैक्ट अच्छे लगे होंगे। हिट लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू।